दोस्तों, हम सब ने अपनी लाइफ में कभी ना कभी बत्तख तो ज़रूर देखा होगा, पर क्या आपको पता है कि जो बत्तख का दिमाग है वो दो हिस्सों में बटा होता है। जी हाँ दोस्तों, बत्तख जब भी रेस्ट करती है वो एक आँख खुली रखती है और एक आँख बंद करती है। एक आँख खोलकर वो बाहर के आसपास के जो खतरे हैं उसको अनुभव करती है, उसको महसूस करती है, और दूसरी आँख से वो रेस्ट करती है। क्या आपको ये फैक्ट पहले पता था? अगर नहीं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।